हाय गाइज, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को बेसब्री से इंतज़ार था कि रेलवे एनटीपीसी सीपीटी 2 का रिजल्ट कब आउट होगा। दोस्तों, आज उसका आपको उस इंतज़ार भी ख़त्म हो गया है। अभी आरआरबी चेन्नई के ऑफिशियल साइट पर लेवल 2 और लेवल 5 का रिज़ल्ट डाल दिया गया है। ओनली टाइपिंग पोस्ट के लिए अभी रिज़ल्ट आउट हुआ है। अपन देखते हैं, रिज़ल्ट आउट हो चुका है लेवल 2 लेवल और 5 का, दोनों का। ओनली टाइपिंग पोस्ट के लिए और टाइपिंग की डेट भी दे दी है, 12 अगस्त को टाइपिंग की डेट दी है। और अभी देखते हैं अपन उनकी कट ऑफ, जो अपन ने वीडियो में डिस्कस की थी पहले, एक्सपेक्टेड उतनी कट ऑफ गई है। और अब आप सभी को अभी टाइपिंग को अच्छे से, टाइपिंग टेस्ट की अच्छे से तैयारी करनी है। दोस्तों, ये लेवल 2 का कट ऑफ है। लेवल 2 में जनरल की कट ऑफ गई है 65.33 और एससी की गई है 53.67 और एसटी की गई है 49 और ओबीसी की गई है 62 और ईडब्ल्यूएस की गई है 56.33। ये लेवल 2 की कट ऑफ है। लेवल 2 ओनली लेवल 2 की है टाइपिंग पोस्ट के लिए। अब लेवल 5 की ओर देखते हैं। ये दोस्तों लेवल 5 की कट ऑफ है। लेवल 5 के अंदर गई है, जनरल की कट ऑफ गई है 73.27 और एससी गई है 61.17 और एसटी गई है 53.78, ओबीसी गई है 70.25 और ईडब्ल्यूएस की गई है लगभग 65। दोस्तों, जैसा कि अपन ने वो, मैंने जो कट ऑफ बताई थी वो रिजल्ट है, मतलब फाइनल कट ऑफ थी वो टाइपिंग होने के बाद। और कहीं पर टाइपिंग के लिए भी मैंने अलग से उस लिख दिया था वहीं पे कि टाइपिंग के लिए था या टाइपिंग के लिए नहीं था, तो वो सब मैच कर लेना। दोस्तों, जिन जिन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, जिन फ्रेंड्स का, उनको बहुत बहुत बधाइयाँ। जो अभी उनको टाइपिंग टेस्ट के लिए उनको जाना है, वो बहुत अच्छे से अपनी तैयारी करें और अपनी स्पीड जो जितनी चाहती है उसमें उतनी स्पीड मेंटेन करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी धीरे धीरे सभी बोर्ड का रिजल्ट अपनी उनकी वेबसाइट पे अपलोड हो जाएगा, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।